हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि पोकेमॉन गो में जॉयस्टिक कैसे लाना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर जाना होगा। यहाँ जाके आपको फ्लाई जीपीएस लिखना होगा, फिर फ्लाई जीपीएस में जाना होगा। फिर आपको इसको इंस्टॉल करना होगा। मैंने इसको पहले से इंस्टॉल किया है, इसलिए मैं इसको इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ। फिर इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे खोलना होगा। खोलने के बाद आप कोई भी लोकेशन सिलेक्ट कीजिए, फिर प्लीज़ सिलेक्ट द मेन्यू दबाइए, फिर जीपीएस एंड फिर मूव लोकेशन मोड। फिर इसके बाद आपको पोकेमॉन गो खोलना होगा। ये देखिए मैं जॉयस्टिक के साथ कहीं पे भी चल सकता हूँ। इसको लोड होने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि मैं अभी न्यूयॉर्क सेंट्रल पार्क में हूँ। ये देखिए आप कहीं पे भी चल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मिलूंगा मैं अगले किसी वीडियो में। बाय बाय।